तो भाइयों, इस तूफ़ानी फ़ैन को मैं घर पर ही बनाया हूँ और ये बनाने में काफ़ी ईज़ी है। आप लोग मेरे चैनल पर जाकर इसका फुल वीडियो देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। और ये काफ़ी तेज़ चलता है गाइस, बहुत तेज़ चलता है। इसमें मैं ड्रोन मोटर का यूज़ किया हूँ। और आप लोग वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसका आप टेस्टिंग वीडियो देखिए। अगला वीडियो में क्या बनाऊँ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और गर्मी के लिए मैं और भी कूलर और फ़ैन बनाऊँ या नहीं, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही।